पाट तेरह शरत का आकाश जैसा की नाम से ही पता चलता है इस कविता में शरत रितु के प्राकृतिक वाथावरण के विशे में बताया गया है इस रितु में पक्षियों में भी नई उमंग और जोश लिखाई देता है शरत रितु का आकाश हम सबके जीवन में उलास और आनंद लेकर आता है शरत का यह नीला आकाश हुआ सबका अपना आकाश ढली दुपहर हो गया अनूप धूप का सोने का सारूप पेड की डालों पर कुछ देर हवा करती है दोल विलास भरी है पारिजात की डाल नई कलियों से माला माल कर रही बेला का संकेद जगत में जीवन हास हुलास चोंच से चोंच ग्रीव से ग्रीव मिला कर होकर सुखी अतीव छोड़ कर छाया युगल का पोद उल चले लिये हुए विश्वाज कवी त्रिलोचन कर दोड़ में